अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, डेली छंक के साथ राना मोहम्मद सलीम आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, दरियाए चनाब के पानी में मुसलसल इजाफा हो रहा है, जिससे लोगों को शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। पहले नशीबी इलाके के लोग परेशान थे। मैं इस पर मौजूद हूँ दरबार हज़रत सखी सुल्तान बाहू। अब जो दरबार सुल्तान बाहू के लोग हैं वो भी शदीद परेशान हैं। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता चलूँ, दरबार सुल्तान बाहू को बचाने के लिए पूरे दरबार पर बन लगाए जा रहे हैं। आप देख सकते हैं मेरे पसे मंजर के पीछे यहाँ पर भारी मशीनरी मौजूद है। यहाँ पर ये 2 दिन से काम हो रहा है। यहाँ पर मुकम्मल तौर पे दरबार सुल्तान बाहू को बंद कर दिया गया, बंद लगाए जा रहे हैं ताकि अगर पानी आता है तो दरबार सुल्तान बाहू पानी दाखिल ना हो सके। तो यहाँ पर लोग भी मौजूद हैं, उनसे भी जानते हैं वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा, बंद लगाए जा रहे हैं, क्या कहेंगे? क्या इतना पानी आ रहा है, बंद लगाए जा रहे हैं? पानी बहुत ज़्यादा आ रहा है, लोग काम कर रहे हैं और मट्टी के बांध बांध रहे हैं। बहुत ज़्यादा ख़तरा है यहाँ। तो पूरी बस्ती को बंद लगा के बंद कर दिया है? यहाँ पूरी बस्ती को और दरबार के मुकम्मल एरिया को बंद कर दिया है और देखते हैं आगे क्या होता है। अल्लाह पाक। ये अपनी मदद खुद काम किया जा रहा है, साहबजादगान की तरफ से करवाया जा रहा है या फिर सरकारी सतह पे हो रहा है? साहबजादगान की तरफ से कर रहे हैं और लोग अपनी भी कोशिश कर रहे हैं और मिलजुल कर सब लोग काम कर रहे हैं। जी बिल्कुल, दरबार हज़रत सखी सुल्तान बाहू साहबजादगान के मुतहरक हो चुके हैं उनकी काबश से, और यहाँ पर दरबार सुल्तान बाहू की जो बस्तियाँ हैं वो खुद अपनी मदद आप अपने शहर को बचाने के लिए, दरबार सुल्तान बाहू को बचाने के लिए यहाँ पर तेज़ी से काम जारी है। यहाँ पर बंद लगाए जा रहे हैं ताकि पानी अगर आए तो यहाँ पर आबादियों को नुकसान ना हो। बरसगीर पाक हिंद के सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत सखी सुल्तानुल आरफीन के मज़ार तक पानी ना पहुँच सके। तो यहाँ पर मौजूद लोग हैं, उनसे जानते हैं कि वो क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? ठीक हो? ठीक, अल्लाह का करम है। अच्छा, कितने दिन से यहाँ पर काम शुरू है? ये आज हम तो कल नहीं परसों आए थे, 2 दिन हो गए हैं। 2 दिन से काम इधर जारी है, आगे भी इंशाल्लाह जारी रहेगा। तो आप देख सकते हैं, आप क्या कहेंगे? हम कहेंगे तो इधर पानी नहीं आना चाहिए। नहीं आना चाहिए? जी हाँ जी बिल्कुल। यहाँ पर पूरे पाकिस्तान में नौजवान, बूढ़े, बुजुर्ग, तमाम लोग अपने घर को, अपने आप को बचाने के लिए वो कोशिशें कर रहे हैं कि जो पानी है वो यहाँ पर दाखिल ना हो सके। अल्लाह ताला हम पे, मुसलमानों पे, पूरे पाकिस्तान पे रहम करे और हमें इस आफत से बचाए। जी।